ब्रो वायरल कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट्स कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, प्लीज बता दो। तो ठीक है भाई, चलो बताता हूँ। मैं आपको एक नहीं 3 जगह बताने वाला हूँ जहाँ से आप ऐसे वायरल कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हो। ये वाला वेबसाइट माई इंस्टेंट्स, यहाँ पर आपको बहुत सारे गेमिंग मीम्स लॉगिंग वाले साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे जो कि एकदम फ्री है। नंबर 2 mixkit.com, इस वाले वेबसाइट पर बहुत सारे वायरल साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे, बस आपको यहाँ पर सर्च करना है। एंड नंबर 3 CapCut, आप वीडियो एडिटिंग करते वक्त तो वायरल साउंड इफेक्ट सर्च करके यहाँ पर लगा सकते हो। तो ये थे सबसे फ्री तरीके। तो आपको कुछ भी हेल्प चाहिए तो कमेंट में जरूर बताना, आपका भाई बता देगा।